My name is Arpita Goel. My school lives in CMC English Medium School. I am in 5th standard. My teacher name is Archana Pati. Today I am going to explain you the poem number 1 of English textbook. The poem number 1, What a Bird Thought. Now let us start the poem. What a bird thought. I lived first in a little house and lived there very well. It means मैं पहले एक छोटे से घर में रहता था और वहाँ पे बहुत अच्छे से रहता था. The world to me was small and round and made of pale blue shell. मेरे लिए जो दुनिया थी वो छोटी थी और गोल थी और किससे बनी थी? छोटे से अंडे का जो शेल रहता है उससे बनी थी मेरी दुनिया. So I lived next in a little nest, nor needed any other. I thought the world is made of straw and covered by my mother. फिर बाद में मैं एक छोटे से घोंसले में रहने लगा और किसी की भी ज़रूरत नहीं थी. मैं सोचता था कि पूरी जो दुनिया है वो कांटे कांटे से बनी होता है. जो घोंसला रहता है जो स्टिक से बना रहता है तो फिर वो कांटे कांटे से बनी है, स्टिक से बनी है. और मेरे मम्मी से वो कवर है, ऐसे ढकी हुई कवर है मेरा मम्मी से. तो फिर one day I fluttered from the nest to see what I could find. I said, the world is made of leaves. I have been very blind. मैंने कहा और एक दिन मैं घोंसले से फड़फड़ाया और बाहर आया कि मैं क्या ढूंढ पाता हूँ. फिर मैंने कहा कि जो दुनिया है वो पेड़ के पत्तों से बनी है. घोंसला कहाँ पर रहता है? पेड़ पर. पेड़ से बाहर आने पे पेड़ के पत्ते दिखते तो फिर पेड़ के पत्ते से बनी है मेरी दुनिया. और देखो वहाँ पे मैं बहुत अंधा हुआ मतलब बहुत सारे पेड़ के पत्ते थे. At last I flew beyond the tree. अंत में मैं एक पेड़ को पार करके चला गया. I saw the sky so blue. मैंने देखा कि जो स्काई है, जो आकाश है वो क्या है? ब्लू कलर का है. और how the world is really meant, I cannot tell. Can you? आप जो दुनिया है वो सचमुच में किससे बनी है? मैं तो नहीं बता सकता. अब क्या आप बता सकते हैं? ये वाली पोएम है. थैंक यू.